हेलो एवरीवन, फिर से स्वागत है आप सभी को हमारे न्यू वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं कि गांव का छत कैसे ढलता है, गांव का लिंटर कैसे ढलाई होता है। तो बने रहिए हमारे वीडियो में। आगे चलते हैं, दिखाते हैं आपको कैसे लिंटर ढलाता है। आगे चलने से पहले आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन ज़रूर दबाएं। इससे क्या होगा कि आपको रोज़ हमारे नए नए वीडियो, आपको बहुत काम आने वाली वीडियो आपको मिलता रहेगा।